फर मैं जरा वो चुक ला। लाला गाइस, लाला आ चुका है, लाले के पास भी चलते हैं। सारियां कट्ठियां करनी सारियां ही चलो न्यू भी लोग। तो गाइस आज हम आग जलाने के लिए लकड़ियाँ तोड़ने आए हैं। ये देखे भाई तोड़ रहा है। तो अभी मेरी बारी भी आएगी तो मेरा भी दिखाएंगे आपको। आग जलानी है आज, लकड़ा लकड़ा तोड़ना है। ये देखे धुंध पड़ी है हर पास धुंध पड़ी है। ओके ना, तो ये देखे तो आपने पिंडी वाले व्लॉग में कोई ख़ास रिस्पॉन्स नहीं दिखाया, तो आप प्लीज़ जाकर पिंडी वाला व्लॉग भी एक बार देख ले। खींचे टांग खींचे बस का टांग खींचे। तो फुल ट्यूटोरियल लकड़ियाँ काटने का। अगे शॉट लागी करके मुंह से मारे, मुंह से ला शॉट। अच्छे मुंह से ला, मुंह से अच्छे। तो गाइस हम अब पहले ये उतारी हैं, ये देख पड़ी हैं, तब ये उतारने लगे। मैंने बना लिया। ये हम उधर दरवाजे के पास छोड़ के आते, यहाँ आग लगानी है। तो फिर दोबारा आया हुआ मैं यहाँ पे, ये छोड़ के आ चुका हूँ। ये देखे भाई ने पहले नीचे से जो था ना लकड़ी को काट रहा था, इसको जो था ना एक आदमी ने कहा नीचे से नहीं काटते होते, कहता तेरी है लकड़ा, कहते नहीं। फिर ये देखे अब ऊपर से काट रहा है, तो कुछ काट लिया नीचे। उतरे के साथ मारो देते अगले साइड मार। चलो स्टार्टिंग बढ़िया सुना चलिए। और वाली एक बढ़िया वाला चलिए। ओ परली ए लिया हुआ तेरे ताली ए नहीं तेरे ताली उतली वो उतली चढ़ाया ओए, चढ़ाया बढ़िया। वो नहीं वो उतली आड़े ओ बस ये वीडियो का साला बढ़िया है। मैं फार मैं जरा वो चुक ला। लाला गाइस, लाला आ चुका है, लाले के पास भी चलते हैं। सारियां कट्ठियां करनी सारियां ही चलो वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। और भाई क्या हाल है? ठीक ठाक। क्या कर रहे हो आजकल? मैं भाई इधर आया था गश्त पर, लोगों को देखने क्या कर रहे हैं आजकल लोग करके। अच्छा जी, ये लकड़ियाँ काट रहे हैं यहाँ पे आगे, वो कुछ वो पड़ी है। ये मजा वो सारी आती है लहंदी है ना यार। चला कि चलाइए, चला यार, चलो अच्छे ला लेने हैं।
से आगे लगी है गीली लकड़ियाँ थी गीली, ये देखे बहुत मुश्किल से लगी है। ये बोतल लगा रहा हूँ तो फिर भी नहीं लग रही। गाइस ये मैंने स्टैंड सेल करना, किसी लेना बता दे ये वाला। बस इसका ये मसला यहाँ से टूटा हुआ है, अल्फी लगा खिलाड़ा इसे, आग नहीं लग रही है। ये देखे धुआं छोड़ी जा रही है, सारी लकड़ियाँ गीली है। चलो कोई बात नहीं है, देखे इसको हम साइड पर रख देते हैं, फिर आग लगाएंगे। वो लगी थोड़ी ये बार रही है, बहुत जनी है। आग पड़ा कर पड़ा कर जल्दी नहीं पाई, फायदा की फिर। ये देखे क्या क्या हमने नहीं बाला इसके नीचे। पेट्रोल भी पूरा आधा लीटर तय किया लेकिन नहीं बली, कोई बात नहीं बली। ये देखे कुछ लकड़ा वो पड़ी है, कुछ वो पड़ी है। ये सारा चारू मेरे को साफ किया, अभी अभी साफ किया। चलो चल है चीज लेनी छड़ दे, वो ले नहीं मैं चीज लाई नहीं भाई, चीज दे दो भाई को नींद आई है इस टाइम। करना जे ये पिन मारदा पे ले लो आप, एक बड़ी दो, एक मैनू दे देना, एक तू ले ला। गाइस खा के चेक करते हैं मैदा आग नहीं लगी तो आज का व्लॉग यहाँ पे एंड करते हैं। इंशाल्लाह आपको अगले व्लॉग में मिलेंगे। आपने चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, कोई बात नहीं। चलो चलते हैं।